बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। दोस्तों, मेरा नाम काशिफ़ ख़ान है और आप देख रहे हैं काम की बात। आज की जो काम की बात का टॉपिक है वो कुछ इस तरह से है कि मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आए और वो बहुत परेशान हैं। वो ख़ुद परेशान है कि उनसे लोग परेशान हैं। तो उनसे लोग परेशान क्यों हैं? उन्होंने कहा, सर हम बहुत अच्छे हैं, सब कुछ है, बट दिन में हमसे सब लोग खुश होते हैं और रात में हमसे सब लोग परेशान हो जाते हैं। तो क्या ऐसी चीज़ है जो दिन में इंसान भलाई का काम करता है और रात में सब लोग उससे नाराज़ हो जाते हैं, उनकी नींद पूरी नहीं हो पाती है, वो सब लोग परेशान होते हैं? तो क्यों ऐसा करते हैं ये लोग, और क्या वजह है इसकी जो ये रात में सबको परेशान करते हैं? और लोग चाहते हैं, बाहर वाले नहीं, घर वाले, इनके अपने घर वाले इनसे परेशान हैं और ये चाहते हैं कि ये इनके सोने से पहले पहले हम लोग सो जाएं, वरना ये फिर हमें पूरी रात सोने नहीं देंगे। तो ये लोग कौन हैं? ये लोग वो लोग हैं जो रात में खर्राटे लेते हैं और किसी को नहीं सोने देते, और इनकी आवाज़ जो होती है वो बिल्कुल अलग अलग तरीके से निकालते हैं ये लोग, जो ये ख़ुद भी सुनना पसंद नहीं करते हैं। उसके बाद ये सुबह बड़ा अफसोस करते हैं और कहते हैं कि काश ये किसी तरह ठीक हो जाएं, जो मैं बदनाम होने से बच जाऊं। मैं ऐसा नहीं चाहता कि मैं किसी को सोने नहीं दूं, लेकिन मजबूरन मेरे साथ ऐसा होता है। तो उसके लिए, उनकी हेल्प करने के लिए मैं आज जो आपके साथ डिस्कस करूंगा उसको बड़ा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, और इंशाल्लाह उससे आपको फ़ायदा होगा। कुछ दिनों बाद सही, लेकिन फ़ायदा होगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा वो समझते हैं। मैंने आपसे कहा था कि हमारी बॉडी के सारे ऑर्गन्स के पॉइंट और सारे जिस्म के जो पॉइंट हो हमारे हाथों और पैरों में हैं। तो हाथ में जो पॉइंट हमारे पास है वो है नोज़ का पॉइंट, हमें फाइंड आउट करना है, वो हमारे थंब में है। सेंटर पॉइंट ऑफ द थंब, ये हमारा नोज़ का पॉइंट है। इस पॉइंट पे जब हम ट्रीटमेंट देंगे, इस पॉइंट को हम स्टिमुलेट करेंगे, दबाएंगे, प्रेस करेंगे, इसकी मसाज करेंगे, तो इंशाल्लाह हमारे जो खर्राटे हैं, जो स्नूरिंग है जिसे बोलते हैं बेसिकली, वो दूर हो जाएगी। और करना कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। जिन लोगों ने ये जिम्मी ले ली है वो इसका इस्तेमाल करेंगे, इस जिम्मी का या स्टील वाली का। जिनके पास ये नहीं है अभी तक वो इसका इस्तेमाल करेंगे। अदरवाइज़ एक क्लिक करने वाला पेन आता है, उसकी जो पीछे की नोब होती है वो थोड़ी सी पतली होती है इस पेंसिल से, वो भी बहुत अच्छा काम करेगा, जिम्मी के जैसा काम करेगा। तो उसमें आपको क्या करना है, पहले आप निशान लगाएंगे, इंडिकेट करेंगे कि हाँ ये हमारी नोज़ का पॉइंट है। इस उंगली पे भी, सब उंगली पे आप पहले एक एक डॉट लगा लेंगे, निशान लगा लेंगे, और उसके बाद आप पेंसिल लेंगे या फिर वो पेन लेंगे या फिर जिम्मी लेंगे। और जिम्मी लेने के बाद आप क्या करेंगे कि इसको आप इस तरीके से प्रेस करेंगे, यहाँ पॉइंट रखेंगे बिल्कुल सेंटर में, और इसको अच्छे से दबाएंगे जब तक हमारी बोन, हड्डी नहीं आ जाती। ठीक है, उसको इस तरीके से हम उसे टच कर देंगे बिल्कुल उसके साथ। फिर वहाँ देखेंगे बिल्कुल पतली लेयर में हमें पेन मिलेगा, और उसको हल्के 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 इस तरह से 10 सेकंड तक हम दबाते रहेंगे। उसके बाद छोड़ देंगे, फिर दबाएंगे उसको इस तरीके से, और उसके बाद फिर पेन मिलेगा, फिर उसको हम दबाते रहेंगे 10 सेकंड तक, फिर उसको छोड़ देंगे। 10 सेकंड, 5 सेकंड दबाते रहेंगे, छोड़ देंगे। 3 से 4 बार करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं करेंगे। ठीक है, और वो सारी फिंगर्स में करेंगे हम लोग, इस फिंगर में भी, सारी फिंगर्स में, और इन वाली सारी फिंगर्स में, दोनों में भी ईज़िली हम उसका इस्तेमाल करेंगे, पेन का, जिम्मी का या फिर पेंसिल का। ये लोग, हम इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि ऑफिस में अगर हम बैठे हुए हैं तो हम इस तरीके से हाथ टेबल के ऊपर रखेंगे और इस तरह से प्रेशर देंगे, तो नीचे टेबल होगी और ऊपर से प्रेशर बहुत अच्छा उस पर पड़ जाएगा। इस तरीके से बीच में 5 मिनट ऑफिस में मिले आपको और ये आपने दबाना शुरू कर दिया, ताकि आपके घर वाले रात में आपसे नाराज़ ना हो। तो इसलिए आप इसी तरीके से इन सारे पॉइंट्स पर प्रेशर देते देते आपको रिलीफ मिलेगा। उसके बाद पेंसिल आप लेंगे या जिम्मी लेंगे, उसको यहाँ गले की तरफ, ये हमारा नेक है ना, जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आप धीरे धीरे सब लोग सीखना शुरू हो जाइए। ठीक है, तो ये गला आ गया हमारा, नेक, ये वाला हिस्सा, यहाँ पर हम लोग इसको रखेंगे और ऐसे ऐसे इसको चलाएंगे पेंसिल को। ठीक है, ये गले का पॉइंट है।
हम सारे पॉइंट्स इसके गले के हम प्रेस करेंगे इससे। ये दोनों हमें थंब में करना है, ठीक है, गले की तरफ से। तो ये टॉन्सिल को भी इससे आराम मिलेगा, ठीक है। ये सब चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा काम का पॉइंट है और प्लीज़ इसको आप अच्छे से इसका इस्तेमाल कीजिए और इसको इंशाल्लाह वो धीरे धीरे आपके चले जाएंगे। लेकिन अपने घर वालों से रिपोर्ट लेना ना भूलें। 1-2 दिन करने के बाद सुबह में रिपोर्ट लें ज़रूर उनसे कि भाई किसने मेरे खर्राटे सुने, कम हुए, आवाज़ कम हुई या नहीं हुई, रिपोर्ट ज़रूर लें ताकि उनको कुछ सुकून मिले कि हाँ आप कुछ कर रहे हैं अपने लिए। तो प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए, मैं वीडियो को लाइक करने के लिए नहीं बोलता, इस वजह से नहीं बोलता क्योंकि मेरा मकसद वीडियो को लाइक कराना नहीं है। मेरा मकसद है कि अच्छी चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और उनको आराम मिले और वो खुश हों कि उनकी लाइफ में कुछ चेंज आया है। आई वॉन्ट दैट चेंज। तो इसमें मेरा साथ दीजिए और इसको शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ताकि और भी वीडियोस काम की बात की आपके पास लगातार पहुंचती रहें और मेरे साथ बने रहिए। कुछ लोग मुझसे फ़ोन पर बात करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि सर, हाँ बेटा, कहते हैं कि सर आप मुझसे फ़ोन पर बात कर लीजिए, लेकिन मैं फ़ोन पर बात नहीं कर सकता क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी रहता हूँ और जितना वक्त मुझे मिलता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, देता हूँ और कमेंट्स के जवाब देने की पूरी भरपूर कोशिश करता हूँ क्योंकि आप दिल से कमेंट करते हैं और कुछ समझते हैं, इस वजह से कमेंट करते हैं और मैं भी उनका आपको कुछ समझ कर ही कमेंट करता हूँ, कोशिश करता हूँ। किसी के कमेंट अगर छूट जाते तो माफ़ी चाहता हूँ, बट ज़्यादातर जो मेरे पास जवाब है उनके ही देने की मैं कोशिश करता हूँ। और अपना ख्याल रखिएगा, दूसरों का भी ख्याल रखिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।